ಆಲೋಚನೆ ಒಂದು, ದೃಷ್ಟಿ ನೂರಾರು. ಮತಲಬ್ ಆಲ್ ಆಫ್ ಅಸ್ ಹ್ಯಾವ್ ಒನ್ ಥಿಂಕಿಂಗ್ ಬಟ್ ಡಿಫ್ರೆಂಟ್ ಡಿರೆಕ್ಷನ್ಸ್ ವಿ ಆಲ್ ಥಿಂಕ್ ಇನ್, ಯು ನೋ. ಹಮಾರ ಮಂಜಿಲ್ ಏಕ್ ಹಿ ಹೈ ಬಟ್ ಅವರ್ ರೂಟ್ಸ್ ಆರ್ ಡಿಫ್ರೆಂಟ್. ಕ್ಯೂಂಕಿ ಬ್ರೇನ್ ಡೆಡ್ ಹೋನೆ ಕೆ ಬಾದ್ ಮೇ ಆದ್ಮಿ ಮರ್ ಜಾತಾ ಹೈ, ವೋ ತೋ ಜೀವಿತ್ ನಹೀ ರಹ ಸಕ್ತಾ. ವೋ ಮರ್ನೆ ಕೆ ಬಾದ್ ಅಪನ್ ಕ್ಯಾ ಕರ್ತೆ ಹೈ, ಉಸ್ಕೋ ಜಲಾತೆ ಹೈ ಕ್ಯೋ ನಹೀ ತೋ ದಫನಾ ದೇತೆ ಹೈ. ಜಲಾನೆ ಸೇ ಅಪನೆ ಕೋ ಮುಠ್ಠಿ ಭರ್ ರಾಖ ಮಿಲ್ತಿ ಹೈ, ನಹೀ ತೋ ದಫನಾನೆ ಸೇ ಅಪನೆ ಕೋ ಏಕ ಮುಠ್ಠಿ ಭರ್ ಮಾಟಿ ಮಿಲ್ತಿ ಹೈ. ಇಸ್ಸೆ ಅಚ್ಛಾ ಕಿ ಆರ್ಗನ್ ದಾನ ಕರೆಂಗೆ ತೋ ಆಠ ನೌ ಲೋಗೋ ಕೋ ನಯಾ ಜೀವನ್ ಭಿ ಮಿಲ್ತಾ ಹೈ, ಔರ್ ಜೋ ಮರ್ತಾ ಹೈ ಉಸ್ಕೆ ಆರ್ಗನ್ ದೂಸರೆ ಕೆ ಶರೀರ ಮೇ ಜೀವಿತ ರಹತಾ ಹೈ. ಜೋ ಮರ್ನೆ ವಾಲಾ ಥಾ ಉಸ್ಕೋ ಆರ್ಗನ್ ಮಿಲ್ನೆ ಕೆ ಬಾದ್ ವೋ ಭಿ ಜೀವಿತ ರಹ ಸಕ್ತಾ ಹೈ. Very good morning from Bangalore. So we are set to leave from Bangalore towards Mumbai, the last leg of this Golden Quadrilateral ride. But abhi Bangalore se nikalne se pehle we have some plans. Abhi check kiya 8 km ke liye 45 minutes bata raha hai. Let's see. Pahunche to achhi baat hai. The time right now is 9:30 on 24th of December. Kal Christmas Eve. मतलब आज रात को एक्चुअली क्रिसमस ईव, बट क्रिसमस के दिन 25 दिसंबर इवनिंग आई विल रीच होम. सो अभी ऑन द वे फ्रॉम बैंगलोर टू मुंबई क्या क्या होने वाला है आगे आगे देखते चलेंगे. सो एज आई सेड गाइज, वी आर गोइंग टू मीट समवन स्पेशल एंड वी आर ऑलरेडी हियर. वी हैव हर विथ अस राइट नाउ एंड आई वोंट टेक टाइम टू एक्सप्लेन अबाउट हर, आई वोंट टेक टाइम टू इंट्रोड्यूस हर. लेट्स जस्ट गो एंड हियर फ्रॉम हर. This is RJ Shruti from Big FM Bangalore. Hi people, I'm popularly known as Pataki Shruti. Pataka as in crackers, firecracker, huh? And very sweetly, Sonu Nigam ji actually calls me a Pataka. Oh, so wow. I hope I live up to those expectations. You do. So I'm basically based in Namma Bengaluru, which is in Karnataka in the south of India. And people who heard 92.7 Big FM up north, you would have heard the song Dhun Badal Ke To Dekho. In Kannada it is Aalochane Vandu Drishti Nooraru. Matlab all of us have one thinking but different directions we all think in, you know. Hamara manzil ek hi hai but our roots are different. Ultimately, everybody lives for passion. We all keep talking about how, you know, now 2019 is getting over and in 2020 we have to do something which is like fulfilling. We shouldn't merely exist, we should actually live our life. We only talk about all these things, but when it comes to doing, we become very complacent. Dekhte hai yaar, fir kabhi karenge, you know, 9-to-5 job hai, kaam karna hi padega, traffic mein atak jayenge, nahi hoga humse, leave kaun dene wala hai, paisa kharch hoga. All these things come into our minds, right? I think the mystic riders are a brilliant example that everybody has 24 hours in a day, but they do normal jobs and they even follow their heart, they follow their passion, they travel. I am somebody who's been caught by a travel bug, I think from the day I was born. There's a very famous saying which says that if we were meant to stay in one place, we would have roots instead of feet. We don't have roots, we have feet. That means move, keep moving. Life is very short and very precious. We will never remember what we have seen in this world once we are dead. There are so many countries, 198 countries to see. I think if we can actually get a glimpse of every small bit, that's it. Life is made. You don't need to really have any more monies and savings and bank balances and businesses and big bungalows and houses. Nothing. Travel, because that's the only thing which you can carry even after you're gone. They say you can remember pichle janam ki, you know, yaade and all of that. Pichle janam ki yaade, you won't remember whether you were a cat or a dog or a cow or a buffalo, but you'll definitely remember the places you've been to. That's why the deja vu feeling happens when you go to certain places. You'll be like, have I been here before? Yeah. It happens all the time. Exactly, the deja vu feeling happens. So go see places, people. And if anybody thinks that, you know, yeah Shruti, I agree with you, wanderlust, never ever give up on your wanderlust, please. You also travel. I'm going to give you my bank account number very soon. Please put crores and crores of crores of rupees in that, and so that I can go and say, good morning, Pataki morning people. I'm doing a live show from Eiffel Tower, Paris. And then the next morning, I'm in some other country. This is South Africa and we're with the kangaroos or we're the giraffes or we're the lions, you know. I can probably do shows like that. Yeah, so have fun. Travel a lot. So, any travel related your resolution for 2020? I do not make resolutions. Okay. Because every time I make a resolution, I break a resolution. Like every other normal human being. So this time I've decided that
every quarter I'm going to travel international, but every month I'm going to do local trips. That's more important. Absolutely. You have to explore your own country. Yes. A similar thing that I've always been thinking, I won't go overseas unless I've completely explored India. You're right. Because there's a lot of things to explore in India, and you go abroad, you see places over there. True. Come back and I can show you similar pictures, similar places which exist in India and people don't know about it. You stay in Mumbai, right? Yes. Have you eaten black pav bhaji? Mumbaikars, please explore black pav bhaji. It's amazing. It's in your city. And also, if you're in Mumbai, I'm sure you've eaten Jinni Johnny dosa and all of that. The cheese burst dosa. I'm only talking about food. There are a lot of places, unexplored places right there in your city which you need to explore first. So please do. Travel more often. Only one life. No, actually, you only die once, but you live every single day, every single moment, every single second. So make the most of this life. Thank you so much. Wish you all a very, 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 very happy new year in advance. I would be very happy if you say the tagline which I always say. It's keep counting kilometers, because that's all the message that you give. Absolutely. I used to walk 15 kilometers every single day, you know. What? So yeah, keep counting kilometers. They make you fit, healthy and wealthy also. Happy. You never know. You might end up meeting some very, very wealthy person who wants to write all his property in your name. Travel. There's a small difference in keep counting kilometers message jo unhone diya aur jo main deta hu. I keep counting kilometers on two wheels, not on two feet. That's visible difference between two of us, right? That's because I don't know how to ride. If I did, then I wouldn't be counting kilometers. I would be counting miles. So, I was expecting that to be your resolution for this. What? Learning a bike. Start riding. That is somebody else's resolution to teach me how to ride. Okay. Yeah. Awesomeness. Yeah. Very nice. That was great. That was great. Thank you. That was awesome, wasn't it? What a champ girl. मजा आ गया. She's so confident. मतलब मुझे इतने हजार बार रिटेक्स करने पड़ते हैं. And she just started and talked on for 3 minutes. Great. Anyways, now we have started from Bangalore. Finally, the time right now is 12:45 in the afternoon. And look at the roads in Bangalore city. You feel like you're in the city center. Wow. Amazing. So the plan initially was to reach Belgaum for today, but abhi almost aadha din yaha pe gaya hai. Let's see how far we can reach. You know what? Bangalore se nikal ke 3.5 ghante में हमने कर लिया 265 किलोमीटर, which included one छोटा सा टी ब्रेक एंड अ कपल ऑफ स्ट्रेचिंग ब्रेक्स, मतलब दो दो मिनट के. स्टिल 3.5 घंटे में 265 किलोमीटर. राइट नाउ वी आर इन दावणगिरी. अभी थोड़ा अंधेरा इसलिए दिख रहा है आपको क्योंकि यहाँ पे 1 घंटा मस्त रेस्ट किया. दावणगिरी का एकदम स्पेशल वाला जो बेमी डोसा मिलता है ना, बटर वाला डोसा, वो खाया. 3 डोसा खा गया हूँ मैं. बस अभी नींद ना आ जाए, इतनी दुआ करना, क्योंकि अभी यहाँ से 150 किलोमीटर हुबली और फिर वहाँ से 100 किलोमीटर बेलगांव. प्लान है बेलगांव तक जाने का, अभी भी प्लान है. द टाइम राइट नाउ इज 6:23, मतलब 6:15 बज रहे लगभग. तो अगर यहाँ से 2 घंटे में हुबली अगर पहुँच जाते हैं 8:15 बजे, तो वहाँ पे थोड़ा सा फिर रुक के टाइम पास करके फिर 1.5-2 घंटा. क्या हुआ भाई? ओ अच्छा, तो सबको रुकना है जब तक रिक्शा वाले का काम नहीं हो जाता. इट्स शार्प 9 PM एंड वी हैव रीच्ड हुबली. क्या मस्त राइड हुआ है आज का. 400+ किलोमीटर्स वी हैव डन विदिन 9 आवर्स. उसमें बैंगलोर का ट्रैफिक भी इंक्लूडेड था और उसमें दावणगिरी में 1 घंटे का रेस्ट भी इंक्लूडेड था.
सो अभी यहाँ पे डिनर का प्लान है एंड देन वी विल प्रोसीड फॉर बेलगाम विच इज अनदर 90 किलोमीटर्स फ्रॉम हियर. अगर 10 बजे भी यहाँ से निकलते हैं तो मेरे ख्याल से 12 बजे से पहले ही पहुँच जाएंगे बेलगाम. लेट्स डू दैट. बाय द वे, डू यू नो पूरे गोल्डन क्वाड्रिलेटरल रूट में जो 6200 किलोमीटर के आसपास है पूरे रूट में बस ये हुबली धारवाड़ बाईपास जो अराउंड 30 किलोमीटर का है बस यही टू लेन रोड है विदाउट मीडियन. बाकी पूरा 6100 एंड समथिंग किलोमीटर्स इज एटलीस्ट फोर लेन, इधर फोर लेन और सिक्स लेन और एक्सप्रेसवे और दिस एंड दैट, बट ओनली दिस 30 किलोमीटर्स इज टू लेन. गुड मॉर्निंग वंस अगेन. दिस इज द लास्ट डे ऑफ दिस राइड. 15 दिन, 6200 किलोमीटर कंप्लीट होने वाला है एंड आई एम वेरी एक्साइटेड टू रीच होम ऑन द डे ऑफ क्रिसमस. दिस इज 25th ऑफ डिसम्बर. द टाइम राइट नाउ इज 10:10, 10:10 एंड वी आर लीविंग फ्रॉम द सिटी ऑफ बेलगांव. रात को कितने बजे पहुंचे? 11:15. कल की राइड है ना, आई मीन बहुत सही राइड थी. वी लव्ड इट, स्पेशली आई लव्ड इट. दोपहर को 1 बजे बैंगलोर से निकल के विद इन 10 आवर्स वी डिड 530 किलोमीटर्स, जिसमें 1 घंटा धावनगिरी में रेस्ट किया और फिर हुबली में भी तकरीबन 15-20 मिनट राइडर्स से मिल के गपशप हुआ. सो ऑल इन ऑल वी रोड फॉर लेस देन 9 आवर्स, 8.5 आवर्स एंड वी डिड 530 किलोमीटर्स. दैट्स राइडिंग. हाईवे पे इतना तो स्पीड होना चाहिए यार, और यही पिछले 14 दिन से मिसिंग था. देयर वाज नो थ्रिल, नो एड्रेनलिन. सिर्फ गाड़ी पे बैठो चलते रहो, गाड़ी पे बैठो चलते रहो, उतरो खाना खाओ मीटिंग करो चलते रहो. स्टिल आई ट्राइड माय बेस्ट टू पिक आउट दोज लिटिल व्हाट यू कॉल प्लेसेस ऑफ इंटरेस्ट और सम स्टोरी इन ईच एंड एवरी एपिसोड. I hope I have not bored you throughout this series. I know this hasn't been very exciting or interesting to call. But hota hai, apne liye bhi ek naya experience tha. Jo bhi acha hai. By the way, aaj Belgaum se Kolhapur, Satara, Pune and finally Karjat. Isme hum Kolhapur ka jo ekdam famous wala dhada khalsa vada pav, वो ट्राई करेंगे जाके. सबसे पहले तो अभी यहाँ से स्ट्रेट कोल्हापुर. यू नो व्हाट, जब भी कोई ऐसे 15-20 दिन की या लंबी इंटरस्टेट राइड होती है एंड व्हेन आई एम कमिंग बैक फ्रॉम देयर, तो दैट इज द ओनली पॉइंट ऑफ टाइम जब ये लाल डब्बा देख के ना खुशी होती है. महाराष्ट्र बॉर्डर जैसे ही नजदीक आ जाती है एंड यू स्टार्ट सीइंग दिस डब्बा रनिंग ऑन द रोड, यू फील लाइक हाँ घर आ गया. बाकी टाइम पे इसको देख के उल्टी आती है, बट जब भी राइड से वापस आते हो ना, इट्स अ ऑल टुगेदर डिफरेंट फीलिंग टू सी दिस महाराष्ट्र एसटी बस. व्हाट डू कॉल इट, लाल परी. किसी भी एंगल से परी तो है नहीं वो. सो द स्टेट बाउंड्रीज काउंट इज फाइनली ओवर. 13 states और ये 14th मतलब फर्स्ट बैक टू महाराष्ट्र. कोल्हापुर इज अनदर 18 किलोमीटर्स लेफ्ट और कोल्हापुर से अपना घर है कुछ 350 किलोमीटर के आसपास. अब बस घर पहुंचने की देर है और एक प्रेस्टिजियस राइड इंडिया में जो मेन राइड्स होती है उसमें से कश्मीर टू कन्याकुमारी हो गया 2017 में, गोल्डन क्वाड्रिलेटरल हो गया 2019 में, अब बस ईस्ट टू वेस्ट बचा है. देखेंगे वो भी कर लेंगे कभी. वी आर हियर इन कोल्हापुर, ऑलमोस्ट रीच्ड
झाड़ा खालसा वड़ा पाव, बट वड़ा पाव से ज्यादा इम्पोर्टेंट चीज है यहाँ पे. आई मीन वी आर गोइंग टू मीट अ पर्सन. अभी रुकते हैं वहाँ होटल के पास एंड देन आई विल इंट्रोड्यूस हिम टू यू. सो एज आई सेड, वी हैव रीच्ड हियर एट द लेजेंडरी प्लेस झाड़ा खालसा वड़ा पाव. बट वो वड़ा पाव के बारे में बात नहीं करनी है, बात करनी है एक ऐसी शख्सियत के बारे में विच इज़ नथिंग बट सिंपली इंस्पिरेशन फॉर ऑल ऑफ अस. सो बिफोर वी टॉक टू हिम, बिफोर वी इंट्रोड्यूस हिम टू यू, लेट्स हैव अ लुक एट हिज बाइक. आधे लोगों को तो पता चल ही जाएगा कि मैं किसके बारे में बात कर रहा हूँ, बट इफ़ यू आर टोटली अनइनिशिएटेड, उनसे खुद बात करेंगे फिर. So there's hardly any introduction needed after watching all these clips. Mahajan Kaka, hum sabke liye inspiration hai. She has already completed an All India ride, jo aapne abhi dekha. That ride is already completed. He has already done 10,000 kilometers ride throughout the India to spread awareness about organ donation. And let me tell you something, he is all set to start another ride for the same cause. He is again starting on 18th of January, right? Yeah. He is again starting on 18th of January 2020 and again he is travelling across India. अभी सर से ही सुनते हैं कि क्या है organ donation के बारे में उनका कहना and how he got inspired about it. Hello sir, सबसे पहले तो thanks a lot for giving this time और आपसे मिलके actually privileged feel कर रहा हूँ. नमस्कार, मेरा नाम प्रमोद महाजन है. मैं पुणे का रिवर्स फाउंडेशन का मेंबर हूँ. रिवर्स का मतलब पुनर्जन्म. तो पुनर्जन्म के बारे में हम लोगों को ये करते अवेयरनेस कर रहे हैं, लोगों को मालूम कर रहे हैं. मेरा खुद का किडनी मेरे गांव के एक मिलिट्री जवान को 28 अक्टूबर 2000 साल में दान किया है और तभी से मैं दूसरा 2001 से 4.25 करोड़ रुपए का ऑपरेशन लोगों का हार्ट ब्रेन का किडनी का किडनी ट्रांसफ़र का और जॉइंट वॉल बैठाने का कैंसर का ऐसा बहुत सारा ऑपरेशन 4.25 करोड़ रुपए का फ्री में करके दिया है और मैं किसी से पैसा नहीं लेता. अभी मेरा जो अवेयरनेस है ऑर्गन डोनेशन के बारे में, अवयव दान करो. जब एक्सीडेंट में नहीं तो ब्रेन हेमरेज में किसी को हार्ट अटैक आता है बड़ा, तो उसमें ब्रेन हेमरेज हो जाता है, ब्रेन डेड हो जाता है. ब्रेन डेड होने के बाद आदमी जीवित नहीं रह सकता, तो उसका ब्रेंडेड होने के बाद तुरंत अगर घर वालों ने उसका अवयव दान कर दिया तो पुनर्जन्म. अपन पहले सुनते थे कि पुनर्जन्म क्या है, मगर मालूम नहीं था. मगर ये ज़माने में अभी पुनर्जन्म आदमी का होता है अपन आँखों से देख सकते हैं. मतलब कि ब्रेंडेड जिसका होता है वो मरने से पहले अवयव दान करेगा तो उसका पुनर्जन्म होता है, उसके अवयव का पुनर्जन्म होता है दूसरे के शरीर में. और जो मरने के दरवाजे पे था उसका अगर ऑर्गन बिठाएंगे दूसरे के तो उसका भी पुनर्जन्म होता है. तो पुनर्जन्म का जो पहली कहानी अपन सुनते थे ऐसा अभी नहीं रहा. अभी पुनर्जन्म आदमी का हो सकता है और होता ही है और वो अमर भी हो जाता है, क्योंकि ऐसा ही ऑर्गन डोनेशन करते करते बैठेंगे तो जला जिसको अपन रिसाइकलिंग बोलते हैं ऐसा ही ऑर्गन का भी रिसाइकलिंग हो सकता है और अपन जीवित में किडनी ब्लड और लंग्स फिर अपन ये भी दे सकते हैं, लिवर भी दे सकते हैं अपने घर वालों को. किडनी दान करने से कोई प्रॉब्लम नहीं होता. अभी मैं 68 उम्र का हूँ, मेरा एज 68 है. आपके सामने मैं जीता जाता उदाहरण हूँ. गए साल में 21 अक्टूबर के पुणे से निकल के पूरा इंडिया 100 दिन में 12,500 किलोमीटर और 19 राज्यों में ऑर्गन डोनेशन का काम किया है. और तो भी और भी मैं जनवरी को 18 तारीख को 4 महीने के लिए निकलूँगा. ये कम से कम राइड 20,000 किलोमीटर की होगी. तो मेरे को देख के आपको लगता नहीं होएगा कि एक एक किडनी का आदमी है, मगर ऐसे बहुत सारे जगह में
बड़े बड़े लोगों को इनवाइट किया था, मगर उन्होंने आने के लिए मना कर दिया कि हमको टाइम नहीं है, ऐसा है वैसा है। मगर उनको जब हमारा एज के बारे में और मैं किडनी दान किया है ऐसा बोलने के बाद, वो बोले कि एक किडनी खुद का दान करके मोटरसाइकिल पर से 67 ईयर का आदमी पूरा इंडिया में मोटरसाइकिल पर से घूम के अवयवदान के बारे में बता रहा है। ये आदमी कैसा है देखने के लिए हमको तो तमिलनाडु के आरोग्य मंत्री विजय भास्कर जी बोले कि मेरे को आज बिल्कुल टाइम नहीं था, मगर एक किडनी पे आदमी इतना साल का उम्र का आदमी होकर भी मोटरसाइकिल पर से अवयवदान के लिए घूम रहा है, तो ये आदमी कैसा है देखने के लिए मैं आपको आया है, ऐसा मेरे को बोल दिया। पूरा भाषण उन्होंने तमिल में किया, मगर मेरे को समझने के लिए बोले कि काका एक मेरे को जो लेटर दिया था उसके पीछे एक चिट्ठी था और वो चिट्ठी के ऊपर लिखा था, तो ये आदमी कैसा है देखने के लिए मैं आएगा। सर मोटरसाइकिल ही क्यों चुना, मतलब मोटरसाइकिल पे पूरा इंडिया घूम के ये अवेयरनेस कैंपेनिंग, ये आइडिया कहाँ से आया? हाँ मोटरसाइकिल पर से इसलिए कि मोटरसाइकिल अपन किधर भी खड़ा कर सकते, किधर भी जाके अपन जहाँ पे भीड़ रहती है वो भीड़ की जगह मैं गाड़ी खड़ी करता हूँ, उधर ही चाय पीते हैं, चाय पीते पीते लोग आते हैं देखते हैं। मैंने गाड़ी भी पूरा ऐसा बनाया है कि आपकी बहुत बड़ी बढ़िया लाख लाख दो दो लाख की अगर टू व्हीलर रहेगी, 1000 टू व्हीलर में मेरा बीच में गाड़ी खड़ा करेगा तो कोई भी आके मेरी गाड़ी को देखेगा, उसके ऊपर जो लिखा है वो देखेंगे, संदेश पढ़ेंगे, मेरे को कुछ पूछने है तो मेरे को पूछेंगे सवाल, मैं उसका जवाब दे सकूँ और सारे लोगों के पास मैं अपना अवेयरनेस कर सकूँ। इसके लिए मैं मोटरसाइकिल, वो मरने के बाद अपन क्या करते हैं उसको जलाते हैं क्यों नहीं तो दफना देते हैं, जलाने से अपने को मुट्ठी भर राख मिलती है, नहीं तो दफनाने से अपने को एक मुट्ठी भर माटी मिलती है। इससे अच्छा कि ऑर्गन दान करेंगे तो 8-9 लोगों को नया जीवन भी मिलता है, एक नंगे बदन से ये आदमी जन जागृति कर रहा है ऐसा समझ के मेरे को 20,000 रुपये का पूरा गियर्स, हेलमेट, जैकेट, शूज़ ऐसा सब पूरा 20,000 रुपये का मटेरियल मेरे को फ्री में दे दिया। उस टाइम में मैं ऐसा सोचा था कि ये राइडिंग वाले पागल है क्या कि मेरे को बिना जान पहचान के मेरे को इतना सारा 20,000 रुपये का सामान दिया और मेरे को कुछ मेरे से कुछ अपेक्षा भी नहीं रखी। मगर मैं जब गए साल में राइड पे गया तो अरे राइडिंग वालों ने मेरे को पागल कर दिया, इतना मेरे को प्रेम मोहब्बत दिया कि बस मैं एक एक जगह तो मैं खुद आँखों से पानी निकल आया क्योंकि इतना मेरे को उन्होंने प्रेम दिया। दिस वॉज द मोमेंट ऑफ दिस राइड, ऐसे बहुत सारे मोमेंट्स आए मुझे पता है, लेकिन एज आई सेड जितने हीरोज और शीरोज से मिले हैं इस राइड में उसमें ही इज़ इक्वल टू ऑल दोज इफ नॉट अ नॉच अबव। सो ऑल वी कैन से टू काका इज ऑल द बेस्ट फॉर हिज नेक्स्ट राइड, ही इज स्टार्टिंग ऑन 18th of January एंड डू मीट हिम, डू लर्न फ्रॉम हिम, ही इज अ लीजेंड, ही इज अ लीजेंड, दैट्स इट, दैट्स व्हाट आई कैन से। थँक यू काका, खूप वेळ दिला तुम्ही आणि खरं तर तुम्ही भेटायला आलात हे खूप मोठी गोष्ट आहे, 45 किलोमीटर तुम्ही राईड करून आलाय भर दुपारचा उन्हाचा ते पण कर्तव्य नाही यायचं। सो इट्स टाइम फॉर अस टू लीव फ्रॉम कोल्हापूर नाव, आज मुंबई तक पोहोचना है, अनदर 350 किलोमीटर्स टू डू, द टाइम राईट नाव इज अराउंड 1 PM, सो लेट्स सी मुंबई का ट्रॅफिक भी टॅकल करणार आहे मुझे नहीं, निलेश सर को, मैं तो कर्जत में रहता हूँ तो मुंबई एंटर करने से पहले ही अपना घर है। बाय द वे दुख की बात यह है कि गोप्रो का माउंट अपना ऑलमोस्ट निकल चुका है, तो ये कैसे हुआ क्यों हुआ पता नहीं। सी दिस, अभी ये 3M टेप यहाँ पे मिलने से भी रहा, तो अनफॉर्चुनेटली कोल्हापुर टू मुंबई मोटो व्लॉग नहीं होगा, जहाँ रुकेंगे वहीं पे शूट करेंगे क्योंकि इसको अब निकाल के रखना पड़ेगा। So as they say, not okay, but it's still okay. 25th of December को 1:30 बजे हम लोग कोल्हापुर से निकले, अराउंड 7 o'clock in the evening घर पहुंच गया मैं, और आज की तारीख है 15th of February, 1.5 महीने के बाद में ये ब्लॉग क्लोज करने जा रहा हूँ। 1.5 महीने के बाद फाइनली राइड फॉर भारत के वीर की ये सीरीज ऑफिशियली एंड करने जा रहा हूँ। It was a good experience. I won't say it was a bad experience. जो भी हुआ अच्छा हुआ, अच्छे के लिए हुआ। मैंने बहुत कुछ सीखा उस राइड से, especially the people that I met,
स्टार्टिंग फ्रॉम मिस्टर उमेश जांगेट द वर्ल्ड रिकॉर्ड होल्डर, देन राजनाथ सिंह जी, उसके बाद शीरोज कैफे में हमने टाइम स्पेंड किया, देन वी मेट अ साइक्लिस्ट हु वाज ऑन अ गोल्डन क्वाड्रिलैटरल राइड, फिर उसके बाद कितने लोगों से मिले, आई मीन आई एम नॉट एबल टू रिकलेक्ट ऑफ द वन एंड हाफ मंथ्स, के मैंने पूरा एक लिस्ट बनाना पड़ेगा इसके लिए कि इतने लोगों से मिले इस राइड में, एंड दिस द एंड वॉज चेरी ऑन द टॉप. आरजे श्रुति, मीटिंग हर एंड स्पेंडिंग टाइम विद हर वॉज एन एक्सेप्शनल एक्सपीरियंस. और महाजन काका के बारे में तो क्या बात करनी है, आई मीन उनके सामने तो बस प्रणाम करना है. वेल फाइनली एज आई सेड, दिस इज द एंड ऑफ गोल्डन क्वाड्रिलैटरल राइड विच हैपेंड इन डिसम्बर 2019. अभी फरवरी के एंड में कुछ नया आएगा, कुछ और लेके आएंगे आपके सामने, एक्सपीरियंसेस तो चलते रहेंगे, बट फॉर नाउ लेट्स एंड द व्लॉग ओवर हियर, लेट्स एंड द सीरीज ओवर हियर. फिर मिलेंगे अगले हफ्ते किसी नई स्टोरी, नए एक्सपीरियंस और नई प्लेस के साथ. टिल देन स्टे ट्यून्ड, स्टे कनेक्टेड एंड स्टे हैप्पी. कीप काउंटिंग किलोमीटर्स.